तुलसी के पत्ता को इंग्लिश में क्या कहेंगे रूपा? बेसिल लीफ। ओके, और आंगन को क्या कहते हैं? कॉर्टयार्ड। मेरे आंगन में एक तुलसी का पौधा है। There is one basil plant in my courtyard. सर्दी खांसी को क्या कहते हैं? Cough and cold. और रामबाण को? Panacea. तुलसी का पत्ता सर्दी खांसी के लिए रामबाण है। Basil leaf is panacea for cough and cold. वेरी गुड। जब सर्दी खांसी होती है तो हम काढ़ा बनाकर पीते हैं। इस काढ़ा को इंग्लिश में क्या कहेंगे? Quath. कपड़ा गंदा होता है तो हम क्या करते हैं? कपड़ा को धोते हैं। तो कपड़ा धोना को क्या कहेंगे? Wash the cloth. कपड़ा पसारने को क्या कहेंगे? Spread the cloth.